बजे हुए अब आज करेंगे गिफ्ट के अब तेरी फाट करो। थैंक यू अब नेक्स्ट अब बोलो नेक्स्ट साइड कर दो। लो ये गीता मौसी ने दिया है। ओपन करो। फोड़ दिया। दिखाओ तो क्या मिला है। ये बोलो थैंक यू मौसी। दीपा मौसी ने दिया है। दीपा मौसी ने दिया है मेरी। ओपन करो। ये तो डॉल है। क्या निकला है। बोलो बाउस स्केट दिए हैं। थैंक यू दीपा मौसी। नेक्स्ट हटो ना। और पहले आगे का रख देना। आगे से ये वाली अच्छी लगे वो वाली अच्छी लगे। इतनी सारी कार। हाँ तेरी है यही रख दो। हाँ रख दो फिर तेरी ये दिया है। ये किसने दिया है। ये दिया है तो भैया ने मेरे। थैंक यू बोलो। थैंक यू। नेक्स्ट इसमें भी कार है। सोनी दीपक। सोनी दीपक। ये सोनी मौसी ने दिया है। सोनी मौसी ने मैं यार करूँगा। करो ओपन। पहले रख लिया। ऐसे नहीं दिखाओ। यार खोलो तो अब मैं खोलूँगा। अब बस रुक इसे जा। खोलो। एक और कार। एक और कार है इसमें। कितनी कार होगी। ये भी रिमोट ही है क्या। रिमोट वाली कार। दिखाओ अद्विक। मौसी। थैंक यू सोनी मौसी। नेक्स्ट ये किसने दिया है। किसने दिया है ये? मामा जी ने। मेरे मामा जी ने दिया है चलो खोल चलो इसको भी अनबॉक्स करते हैं। इसको बड़ा है कहाँ है यार टेप वाला सिस्टम है इसको। ये क्या है। पंसारी चाय एक और हो जाए। व्हाट ठीक है। और ये अभी नहीं रुक जाओ। ये वाओ क्लैपिंग बजाओ क्लैपिंग। अभी लेके सारी चीज ले। बोलो अद्विक निकालो निकालो अद्विक क्या क्या है। दिखाओ क्या क्या है। ओ अद्विक की चीज। केक बजाने की जरूरत। ये नमकीन कैसी है लंबी वाली। वही वाली अद्विक की फेवरेट। फेवरेट वाली चुप इसे दे दो। सब चीजें डाल दो। रेड। हाँ इसे उठा के दिखाओ। ये किसने दिया अद्विक। मामा ने पकड़ा दो बाहर। मम्मी पकड़ा दो बाहर। ये दिया है मेरी मामी ने। बोलो मेरी मामी ने। पकड़ा दो। देखो फ्रेंड मेरे पास तीन वो पंद्रह कार है। ले फाड़ू। हमें कुछ होएगा ना सिस्टम। अरे आज कुछ
कुछ सिस्टम होगा है ना। बाय